Hello friends, now we are going to start with our next session, that is a image formation in a lens. Last time we have seen about a three rays, which is a passing from a parallel to the principal axis, is going to pass from a focus. Just reminding that particular things only once again. Second, any rays which is a passing from a focus is going to become parallel to the principal axis, and rays which is passing from a origin, then it is going to be a optical center message jo pass hoga, it is going to move in a straight line. Now based on this, the image which we are going to get is similar almost all to that of the mirror, but here that image which we are going to get is opposite direction. When any ray is coming from a infinite, then it is going to be come at a opposite side at a F. Any rays which is a parallel to the principal axis is going to be a F. When we will put F1 L2 F1, then it is going to give the image between F1 and 2 F2, F2 and 2 F2. We'll see the image very clearly that behind C मिरर में लिखते थे ना, दैट्स इंस्टेड ऑफ दैट वी आर राइटिंग नाउ 2F1. सो बिहाइंड सी टू सी वन, देन वी आर गोइंग टू गेट बिटवीन ए एफ टू एंड 2F1. दिस इज अ इमेज विच वी आर गोइंग टू गेट. दिस पार्ट इज कॉल्ड एज एन अ यू, दिस ऑल इज अ नेगेटिव, वेर वी इज अ पॉजिटिव, दिस इज अ फोकल लेंथ. हियर इन ए डायग्राम नंबर बी ऑल द इंफॉर्मेशन हैज बीन गिवन इन अ प्रॉपर वे. नाउ इफ आई पुट द ऑब्जेक्ट at 2F1, that is called as a C1, then I am going to get in a opposite side at 2F2 in a convex mirror. अब जैसे जैसे नज़दीक लेके जाएंगे image will move backward. Now if 2F1 and F1 के बीच में रख देता हूँ, then it is going to reach at a behind of 2F2, that is called as a C2 के पीछे image मिलेगा. This four diagram, number 1, number 2, number 3 and number 4, that you have to make a practice by drawing once. Now based on this, we have to find it out another thing, that is a case number 5. If I put on a F1, then I am going to get at a infinity. I am going to get the image which we are not able to capture on a that any object. Now if I'll put between a F1 and O, then it is on a back side and behind the C1. This is your image, this is a object, so it is a little bit bigger and on the same side of the object. Next, if I'll put a in a concave mirror here, when rays are a parallel to the principal axis, it is going to be enlarged, and if you revert it, it is going to get at a F1. Well, put it between a 2F1 and F1, then I am going to get the image between a F1 and a point that is called as an optical center ke beech mein milega, F1 and optical center mein. This is a diminished, we can say this is a highly diminished and this is a diminished. So based on this, we have to remember this table and we have to write it down twice, so we are able to get in a proper way. If I'll put it in at infinity object, then at a focus F2, position of the image will be at focus F2, which is highly diminished and point size. This is all image which we have already learned in a mirror. It is something like real and inverted. If I put beyond the 2F1, then I am going to get position of the image is between F2 and 2F2, that is a diminished and real and inverted. At 2F1, then I am going to get at 2F2. यानी जो पहले F पे रखते थे C पे, इट इज़ अ C
दिस अ सी वन, दिस अ सी टू, ऑपोजिट साइड में सेम साइज बट रियल एंड इन्वर्टेड, बिटवीन एफ वन एंड टू एफ वन में रखेंगे तो बियॉन्ड टू एफ टू इट इज एन लार्ज रियल एंड इन्वर्टेड एट फोकस एफ वन एट इन्फिनिटी इन्फाइनेटली लार्ज और हाईली एंड लार्ज विच इज रियल एंड इन्वर्टेड बिटवीन फोकस एफ वन एंड ऑप्टिकल सेंटर ओ. ये जो केस है दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट विच आई हैड ऑलरेडी मेंशन इन मिरर फॉर्मूला. दिस इज रिलेवेंट टू द लेंस ऑन द सेम साइड ऑफ द लेंस एट द ऑब्जेक्ट इट इज ए एनलार्ज विच वी हैव ऑलरेडी सीन इट इज अ वर्चुअल एंड इरेक्ट. वी हैव टू फोकस ओनली ऑन दिस पर्टिकुलर वेयर वी आर गोइंग टू गेट इमेज इज अ रियल एंड वर्चुअल एंड इरेक्ट. दिस इमेज विच आई हैड ऑलरेडी शोन टू यू दिस आर रिलेवेंट टू द केस ऑफ एफ टू. नाउ बेस्ड ऑन दिस फॉर ए पोजिशन रिलेवेंट टू द कॉन्केव लेंस एट इन्फिनिटी एट फोकस एफ वन विच इज हाईली डिमिनिश एंड पॉइंट साइज विच इज अ वर्चुअल एंड इरेक्ट इफ आई पुट बिटवीन ए इन्फिनिटी एंड ए ऑप्टिकल सेंटर ओ ऑफ द लेंस देन बिटवीन फोकस एफ वन एंड ऑप्टिकल सेंटर ओ विच इज अ डिमिनिश नॉट हाईली डिमिनिश पॉइंट साइज नहीं आएगा इट इज डिमिनिश विच इज वर्चुअल एंड इरेक्ट. ये टेबल के जो कैरेक्टरिस्टिक्स है आपको डायग्राम के नीचे मेंशन करना है. सो व्हेन यू आर डूइंग दिस एक्सरसाइज एंड प्रैक्टिस एट होम इसके बिल्कुल नीचे आप उसका नीचे लिखेंगे ऑन इच एंड यू हैव टू राइट इट डाउन ट्वाइस. दिस इज फॉर ए होमवर्क प्लीज डू इट इन ए प्रॉपर वे. नाउ साइन कन्वेंशन आई हैड ऑलरेडी टोल्ड अबाउट ए यू वी एफ हाइट ऑफ द ऑब्जेक्ट एंड इमेज ऑफ द हाइट एच डैश इज एप्लीकेबल सेम एज इन अ मिरर. मिरर के अंदर जैसे थे एक्स एंड वाई सेम थिंग वी हैव टू पुट इट ओवर हियर. साइन कन्वेंशन इज ऑलवेज सेम फॉर मिरर एज वेल एज लेंस. नाउ लेंस फॉर्मूला इज समथिंग लाइक दैट. हियर यू हैव टू रिमेंबर लास्ट वी हैड सीन वन अपन यू प्लस वन अपन वी इज इक्वल टू वन अपन एफ इज फॉर मिरर. नाउ हियर वन अपन वी माइनस वन अपन यू इज इक्वल टू वन बाय एफ. यहाँ पे माइनस की साइन है विच इज कॉल्ड एज ना लेंस फॉर्मूला. लेंस फॉर्मूला गिवन अबाउट द इन जनरल इज अ वैलिड टू ऑल सिचुएशन फॉर ए स्फेरिकल लेंस. दिस ए वेरी इंपॉर्टेंट फॉर्मूला एंड द लेंस फॉर्मूला गिव्स इन जनरल इन वैलिड ऑल सिचुएशन ऑफ स्फेरिकल लेंस. आप कोई भी लेंस के लिए ये फॉर्मूला यूज कर सकते हैं. टेक ए प्रॉपर केयर ऑफ द साइन ऑफ द डिफरेंट क्वांटिटी वाइल पुटिंग ए न्यूमेरिकल वैल्यू ऑफ सॉल्विंग द प्रॉब्लम रिलेटेड टू द लेंस. नाउ विल सी सम इलस्ट्रेशन विच हैज बीन गिवन इन बुक प्रिटेनिंग टू दिस सम्स सो वी आर एबल टू अंडरस्टैंड द कंसेप्ट. द वेदर वी हैव टू पुट द वैल्यू ऑफ वी इज अ पॉजिटिव यू इज अ पॉजिटिव एफ इज अ पॉजिटिव और वॉट दैट बेज ऑन द इमेज फॉर्मेशन इन अ डिफरेंट कंडीशन वी आर गोइंग टू पुट. नाउ लेट अस सी अबाउट ए मैग्निफिकेशन ऑफ दिस पर्टिकुलर पार्ट. मैग्निफिकेशन प्रोड्यूस बाय लेंस इज सिमिलर टू दिस स्फेरिकल मिरर इज डिफाइंड एज द रेशियो ऑफ द हाइट ऑफ द इमेज एंड द हाइट ऑफ द ऑब्जेक्ट. इमेज न्यूमरेटर में ऑब्जेक्ट डिनोमिनेटर में. सो मैग्निफिकेशन इज इक्वल टू एच डैश अपॉन एच. सेम थिंग मैग्निफिकेशन इज हैविंग ए रिलेशन विथ ए पोजिशन ऑल्सो. सो वी कैन राइट वी स्टैंड फॉर ए इमेज डिस्टेंस एंड दिस अ ऑब्जेक्ट डिस्टेंस. सो वी अपॉन यू एच डैश अपॉन एच इज इक्वल टू वी अपॉन यू दैट इज अ मैग्निफिकेशन. नाउ विल टेक वन कॉन्वेक्स कॉन्केव लेंस हैविंग ए फोकल लेंथ कितना दे दिया 15 सेंटीमीटर एट विच डिस्टेंस शुड बी द ऑब्जेक्ट फ्रॉम द लेंस बी प्लेस सो दैट इट फॉर्म्स एन इमेज ऑफ 10 सेंटीमीटर फ्रॉम द लेंस. तो इसका मैग्निफिकेशन प्रोड्यूस बाय द लेंस फाइंड इट आउट करना है. नाउ वेरी इंपॉर्टेंट थिंग इन दिस
is image distance, that is a V, which will be negative minus 10 as it is a concave lens. Please underline when you are reading a question which type of the lens is this. Based on this, you can put the sign convention of this. Focal length is a negative minus 15 centimeter. We have to find it out the object distance, that is a U. So 1 upon V minus 1 upon U is equal to 1 upon F. तो 1 अपॉन यू एल एच एस से आर एच एस में लेके जाऊंगा मैं, तो 1 अपॉन वी माइनस 1 अपॉन एफ, 1 अपॉन यू इजिकल क्या हो जाएगा 1 अपॉन माइनस 10 माइनस माइनस 1 अपॉन माइनस 15, माइनस एंड माइनस दिस माइनस एंड दिस माइनस इज गोइंग टू बिकम प्लस ओ हियर. इफ आई टेक द एल सी एम दैट इज इक्वल टू 30, तो यहाँ पे आएगा 3, यहाँ पे आएगा 2 टू टेक द एल सी एम. तो माइनस 3 प्लस 2 अपॉन 30 दैट इज इक्वल टू 1 अपॉन माइनस 30. सो यू विल बिकम इनवर्स ले लेंगे दैट इज इक्वल टू माइनस 30 विच हैज बीन गिवन ओवर हियर. वंस अगेन आई एम रिपीटिंग द सेम थिंग, प्लीज डू नॉट मेक ए मिस्टेक्स बाय सॉल्विंग दिस पर्टिकुलर थिंग्स. इसका रेसिप्रोकेट करेंगे तभी आपको यू मिलेगा. So you will be a minus 30 centimeter. Thus, object distance is 30 centimeter. Now magnification M is equal to V upon U. M is equal to minus 10 centimeter upon minus 30. Minus and minus will get cancelled. That is equal to 1 by 3. And magnification which I am going to get is 0.33. It is going to continue or 333 like that. But it is a not more than 5, so we'll put only up to a 2-digit. So the positive size shown that the image is dash nature. This is a very important, it is having a weightage of half mark. So please do not allow teachers or a moderator to deduct your single marks. So erect and virtual, the image is 1/3 of the size of the object. 1/3 ho jayega. So it has been written, the image is 1/3 of the size of the object. Now let us see next sum, that is a 10.4. A 2 centimeter tall object. Now one thing I would like to remind you, sometime instead of that they are changing the unit of this. So you have to convert it into form of a, all the units should be a same. Agar centimeter diya hai, you have to solve it in a form of a सेंटीमीटर. मीटर है, यू हैव टू कन्वर्ट इट एवरीथिंग इन द फॉर्म ऑफ ए मीटर ओनली. टू सेंटीमीटर टॉल ऑब्जेक्ट इज अ प्लेस परपेंडिकुलर टू द प्रिंसिपल एक्सिस ऑफ द कॉन्वेक्स लेंस ऑफ द फोकल लेंथ 10 सेंटीमीटर. यहाँ पे लेंस क्या हो गया, कॉन्वेक्स लेंस. द डिस्टेंस ऑफ द ऑब्जेक्ट फ्रॉम द लेंस इज 15. फाइंड नेचर, पोजिशन, साइज. तीन चीज़ें हमें ढूंढनी है एंड चौथा चीज़ है मैग्निफिकेशन. दिस आर वेरी सिंपल सम्स. प्लीज डू नॉट गेट पैनिक व्हेन यू सी ए समथिंग व्हेन दे आर आस्किंग बियॉन्ड ए मोर देन टू और थ्री थिंग्स. जस्ट कलेक्ट द बेसिक इन्फॉर्मेशन फ्रॉम दिस सम. हाइट ऑफ द ऑब्जेक्ट प्लस 2 सेंटीमीटर. फोकल लेंथ दे दिया हमें प्लस 10 सेंटीमीटर. ऑब्जेक्ट डिस्टेंस माइनस 15 सेंटीमीटर. इमेज डिस्टेंस वी मुझे फाइंड इट आउट करना है. हाइट ऑफ द इमेज दैट इज एच डैश दैट ऑल्सो आई हैव टू फाइंड इट आउट. आई विल पुट ए लेंस फॉर्मूला. इन एग्जाम ऑल्सो यू हैव टू सी वेदर दे हैड गिवन ए लेंस और ए मिरर एंड बेस ऑन दैट यू हैव टू पुट द फॉर्मूला. सो 1 अपॉन वी एल एच एस से आर एच एस लेके जाएंगे तो 1 अपॉन यू प्लस 1 अपॉन एफ. So 1 upon V is equal to 1 upon minus 15 plus 1 by 10. Same thing, I will take the LCM over here. So this will with a 2 and this is will be the 3. So I am going to get minus 2 plus 3 upon 30. It is 1 upon 30. Here I am going to get V value is equal to plus 30. Now you have to remember the sign also. In last sum, when the lens is a concave, you have got the value is negative. Now here
in a convex we are getting the value of E is a positive 30 cm. So positive sign of E shows that the image is formed at a distance of 30 cm on a other side of the optical center. So the image is dash. Nature क्या आएगा? Real and inverted. Now magnification क्या होगा? M is equal to H dash upon H. What is H dash? That is image upon object is equal to V upon U. So H dash क्या होगा? H. ये LHS से RHS पे लेके जाएंगे, V upon U के साथ multiply करेंगे, तो H dash is equal to 2 plus 30 upon minus 15. If I do the cancellation, 15 to the 30 and 2 to the 4. Now यहाँ पे जो नीचे की जो sign थी ना, it is going to remain as it is. So your answer will be a minus 4 cm. Now magnification M is equal to क्या था? V by U. So magnification is equal to plus 30 upon minus 15. 15 to the 30, that is will be a minus 2. Negative sign क्या indicate करता है? H shows that the image is inverted and real. It formed below the principal axis. Thus, real inverted image 4 cm tall is formed at a distance of 30 cm on the other side of the lens. This image is 2 times enlarged. These two sums will help you to solve. Agar aap ye theek se kar lete hain, you are able to solve any sums which has been given in a back exercise. Now, power of a lens. Now, this part is a very important part. Here, we have seen the ability of the lens to either converge or a diverge. Light rays depends on its focal length. Focal length pe depend karega ki kitna wo converge karta hai ya to diverge karta hai. Phaila deta hai ya to ikatta karta hai. A convex lens of a short focal length bends the light ray through a large angle. Please remember this statement. A convex lens of a short focal length bends the light rays through a large angle. So by focusing them closer to the optical center, similarly concave lens of a very short focal length causes a higher divergence than the one with a longer focal length. So degree of the convergence or a divergence of a light rays achieved by lens is expressed in terms of a power. अब ये पावर के फॉर्म में लिखना है मुझे, तो पावर ऑफ ए लेंस इज डिफाइंड एज, दिस इज अ डेफिनेशन. दिस मे आस्क इन A2 मार्क्स. पावर ऑफ ए लेंस इज डिफाइंड एज ए रेसिप्रोकल ऑफ इट्स फोकल लेंथ. इट इज रिप्रेजेंटेड बाय लेटर पी. पावर ऑफ पी ऑफ लेंस ऑफ ए फोकल लेंथ एफ इज गिवन बाय, तो पी इज इक्वल टू क्या हो जाएगा? बाय एफ. नाउ द एसआई यूनिट ऑफ द पावर ऑफ द लेंस इज डायोप्टर. दिस ए वन मार्क वी एस क्यू. इट इज डिनोटेड बाय लेटर कैपिटल डी. इफ एस इज एक्सप्रेस इन ए मीटर, प्लीज रिमेंबर दिस. डायोप्टर किस में मेजर किया जाता है? मीटर में. मीटर, तो पावर इज एक्सप्रेस इन डायोप्टर. दस वन डायोप्टर ऑफ द पावर ऑफ द लेंस इज फोकल लेंथ इज 1 meter. सो वी कैन राइट 1 diopter इज इक्वल टू हाउ मच? 1 per meter. प्लीज रिमेंबर दैट इट इज अ 1 per meter. नाउ नॉट दैट पावर ऑफ ए कॉन्वेक्स लेंस इज पॉजिटिव एंड that of a concave lens is negative. This is a VSQ. They may ask from here for 1 mark. So please remember this particular part. Now optician prescribe, जब हम आपके number check करने जाते हैं, their corrective lens is indicating their power. Now let us say lens prescribed has a power equal to a plus 2 diopter है. इसका मतलब ये होता है कि लेंस प्रिस्क्राइब इज अ
कॉन्वेक्स अगर पॉजिटिव है तो, एंड इफ इट इज़ राइटिंग ए नेगेटिव देन इट इज़ अ कॉनकेव. तो दिस मीन्स द लेंथ प्रिस्क्राइब इज अ कॉन्वेक्स एंड अ फोकल लेंथ ऑफ द लेंस इज प्लस 0.50 मीटर आएगा. सिमिलरली ए लेंस ऑफ द माइनस 2.5 डायोप्टर फोकल लेंथ ऑफ द क्या हो जाएगा माइनस 0.40 मीटर. सो लेंस इज अ कॉन्केव साइन नेगेटिव देन कॉन्केव पॉजिटिव कॉन्वेक्स पॉजिटिव कॉन्वेक्स नेगेटिव कॉन्केव एंड बेस ऑन दिस यू हैव टू राइट डाउन 1d इज इक्वल टू 1 पर मीटर. नाउ मेनी ऑप्टिशियन इंस्ट्रूमेंट कंसिस्ट ऑफ ए नंबर ऑफ द लेंसेज दे आर कंबाइंड टू इंक्रीज द मैग्निफिकेशन एंड शार्पनेस ऑफ द इमेज. द नेट पावर पी ऑफ द लेंस प्लेस इन ए कॉन्टेक्ट इज गिवन बाय अंडरलाइन द वर्ड एल्जिब्रिक सम ऑफ इंडिविजुअल पावर P1, P2, P3, S. सम कर दीजिए P इज इक्वल टू P1 प्लस P2 प्लस P3. तो द यूज ऑफ द पावर इंस्टेड ऑफ द फोकल लेंथ फॉर लेंसेज इज क्वाइट कन्वीनियंट फॉर ऑप्टिशियंस. तो ड्यूरिंग आई टेस्टिंग ऑप्टिशियन पुट्स सेवरल डिफरेंट कॉम्बिनेशन ऑफ करेक्टिव लेंस ऑफ नॉन पावर इन कॉन्टेक्ट इन साइड द टेस्टिंग स्पेक्टिकल फ्रेम ऑप्टिशियन कैलक्युलेट द पावर ऑफ द लेंस रिक्वायर्ड बाय ए सिंपल एल्जेब्रिक एडिशन. फॉर एग्जाम्पल ए कॉम्बिनेशन ऑफ द टू लेंस प्लस 2d एंड प्लस 0.25d. तो टोटल उसका जो स्पेक्स बनाएगा वो कितने का बनाएगा एल्जेब्रिक सम दैट इज अ प्लस 2.25 डायोप्टर का बनाएगा. द सिंपल एडिटिव प्रॉपर्टी ऑफ दिस पावर ऑफ ए लेंस इज यूज टू डिजाइन लेंस सिस्टम्स टू मिनिमाइज द सर्टेन डिफेक्ट्स इन इमेज प्रोड्यूस बाय सिंगल लेंस. सच ए लेंस सिस्टम कंसिस्टिंग ऑफ ए सेवरल लेंस इन कॉन्टेक्ट इज कॉमनली यूज इन अ डिजाइन ऑफ द लेंस ऑफ ए कैमेरा. कहाँ कहाँ यूज होता है लेंस का? वन इज इन अ कैमेरा, अनदर वन इज अ माइक्रोस्कोप, थर्ड इज अ टेलीस्कोप. हाउ दिस पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट इज अवर किंग इंक्लूडिंग अवर आइज दैट विल सी इन अ नेक्स्ट चैप्टर. नाउ वन वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इज नंबर 1 डिफाइन 1 डायोप्टर ऑफ पावर ऑफ लेंस. सेकेंड इज नंबर 3 फाइंड द पावर ऑफ ए कॉन्केव लेंस ऑफ द फोकल लेंथ 2 मीटर. बेस ऑन दिस यू हैव टू सॉल्व द सम्स दैट इज ए सम नंबर 16 दैट इज ऑल्सो ए बेस ऑन फाइंड द फोकल लेंथ ऑफ द लेंस ऑफ द पावर माइनस 2.0 डायप्टर विच टाइप ऑफ लेंथ लेंस इज दिस. सेम वे 17 नंबर सम्स इज ऑल्सो बेस ऑन डायप्टर. नाउ रिमेनिंग सम्स विच इज रिलेवेंट टू द लेंस हैज बीन गिवन इन दिस पर्टिकुलर एक्सरसाइज ऑल्सो. वन इज अ सम नंबर 11 देन सम नंबर 12 आई हैड ऑलरेडी टोल्ड यू टू फिनिश इट आउट देन नंबर 9 इज ए स्किल बेस नंबर 9. सो फॉर अ वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट यू हैव टू सॉल्व द सम्स फ्रॉम 10 से लेके 17. प्लीज रिपीट वंस फॉर योर कन्वीनियंसी. आई एम कीपिंग ओवर हियर सो यू कैन रीड दैट बाय कीपिंग ऑन ए पॉज मोड ऑल द क्वेश्चंस. थैंक यू वेरी मच फॉर बीइंग विथ अस. नाउ वी हैड फिनिश्ड ए चैप्टर नंबर 10 of a science. Now we are going to shift on a chapter of a biology in the next session. I am expecting that all should complete this exercise within a 3 working days. Thank you very much for being with us. If you have any doubts, you can contact me on my WhatsApp number 9638229462. Thank you very much.